खबर खांसी की दवा के साइड इफेक्ट से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर है, जहां जेके लॉन अस्पताल में चूरू से रेफर होकर पहुंचे 6 साल के बच्चे की मौत हो गई है। दिमागी बुखार की दिक्कत के साथ अस्पताल में सुबह इस बच्चे, जिसका नाम अनस है, 6 साल के इस बच्चे अनस को एडमिट करवाया गया। हालांकि स्थिति तब भी काफी गंभीर थी और अल सुबह जब बच्चा वहां पर पहुंचा 10 बजे तक ट्रीटमेंट करने की कोशिश की गई, लेकिन बच्चे की मौत हो गई। सूत्रों के मुताबिक 4-5 दिन पहले इस बच्चे को भी खांसी का सिरप दिया गया था, जिसके बाद बच्चे की तबीयत लगातार बिगड़ती गई तो चूरू के अस्पताल में भर्ती करवाया। 2 दिन उपचार वहां पर रहा, लेकिन जब हालत ठीक नहीं हुई तो जयपुर रेफर किया, ये सोच के कि वहां पर जिंदगी को बचाने की कोशिश मुमकिन हो पाएगी, लेकिन इस बच्चे की मौत हो गई। विकास जुड़े हैं। विकास, बहुत सारे सवाल हैं इस खांसी की दवाई के साइड इफेक्ट जुड़े हुए, ना सिर्फ राजस्थान, मध्य प्रदेश और अब दूसरे राज्यों से भी इस तरह के मामले, लेकिन जेके लॉन अस्पताल में एक 6 साल के बच्चे की मौत आज हुई है और ये मौत भी एक बार फिर से कई सारे सवाल खड़े कर रही है। विकास, क्या और जानकारी इस पूरी खबर को लेकर? देखिए, खांसी की दवा का साइड इफेक्ट का जो मामला है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। आज जेके लॉन अस्पताल में सुबह चूरू से रेफर होकर आए 6 वर्षीय अनस की हालत काफी गंभीर हालत में उसको लाया गया था। उसकी हालत गंभीर थी। उसको सुबह 4 बजे जेके लॉन अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिसने सुबह 10 बजे दम तोड़ दिया। सूत्रों की माने तो बच्चे को 4 से 5 दिन पहले खांसी की दवा दी गई थी। इसके बाद उसकी तबीयत बिगड़ी और उसको चूरू के अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहाँ से 2 दिन के उपचार के बावजूद हालत नहीं सुधरी तो उसके बाद में उसको जयपुर रेफर किया गया, जहां उसकी आज सुबह 10 बजे निधन हो गया। आज जो ये घटनाक्रम हुआ, इसमें जानकारी सामने आई है, उसमें यह है कि जो बच्चा है उसको 4 से 5 दिन पहले सिरप दिया गया था खांसी का, जिसके बाद ही बच्चे की तबीयत बिगड़ी थी। हालांकि इसकी पुष्टि जो है वो स्थानीय जो प्रशासन है वही कर पाएगा। जो प्रथम दृष्टया जानकारी मिली है अस्पताल प्रशासन को, इस हिसाब से बच्चे को ये दवा परिजनों ने दी थी। जी ठीक है विकास, बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए।